पाठ 4 दो चिड़ियाँ। घर की चिड़िया थी पिंजरे में, वन की चिड़िया वन में। मिली अचानक एक दिवस वे, थी कुछ विधि के मन में। वन की चिड़िया बोली तब यूं, सुन री पिंजरे वाली, उड़ चल वन को मेरे संग तू, कर दे पिंजरा खाली। बोली पिंजरे की चिड़िया तब, सुन री चिड़िया वन की, तू भी आ बस जा पिंजरे में, बात करें दो मन की। मैं क्यों फंसूं भला बंधन में, वन की चिड़िया बोली। हो उदास पिंजरे की चिड़िया, मन ही मन में रोली। छोड़ चलूं सोने का घर मैं, भटकूं जाकर वन में। घर की चिड़िया थी पिंजरे में, वन की चिड़िया वन में।